और बिल्लू, ये देखो तुम्हारे लिए बहुत सारे पिल्लू लाए। है। क्या बवाल है, पास जाके देखता हूँ। ये दलवे यहाँ कैसे? हमारे मालिक लेके आए हैं हमको। यहाँ रहना है तो अपने काम से काम रखना, इंटरफेयर नहीं किसी चीज में। लो बिल्लू, खाना खाओ। अरे यार मालिक, ये क्या मुसीबत लेके आए हो यार। देखो इधर आ रहे हैं ये लोग, वो देखो वो भी आ रहा है यार। ये लोग मेरे हिस्से का खाना खा रहे हैं। देखो यार, कुछ करना पड़ेगा इनका। तुम लोगों से कहा था अपने काम से काम रखना, और साले तुम मेरा खाना खाने चले गए। अभी तुमको हम बता रहे हैं। तो हमको डरा रहे हो, रुको हम सबको बुला के ला रहे हैं। घेरो इसको, मोटा बिल्लू।